दोस्तों Infinix 7000 रुपीज में एक किलर डिवाइस लॉन्च कर दिया है Infinix Hot 8 और इसी प्राइस के आसपास Realme का भी एक स्मार्टफोन है और ये तबाही वाला स्मार्टफोन है जो कि Realme 3i। तो आज इस वीडियो में इन दोनों फोन के बीच डिटेल कंपैरिजन करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों फोन से कौन सा फोन वैल्यू फॉर मनी फोन या कौन सा फोन आपके लिए बेटर रहेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ऐसे भी दोस्तों इस चैनल में दो Realme 5 Pro का गिव अवे चल रहा है। अगर उस गिव अवे में आप लोग अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या कार्ड में लिंक होगा शायद, वहां पे जाके वो वीडियो जरूर देखना और गिव अवे में पार्टिसिपेट करना मत भूलिए, क्या पता आपको मिल जाए वो फोन। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन का बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन के बारे में। Realme 3i में बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट का बिल्ड क्वालिटी दिया है, लेकिन गाइस इसका डिजाइन कमाल का है। बैक साइड की तरफ ग्लॉसी लुक देखने को मिलता है, डुअल टोन कलर दिया है, सबसे बड़ी बात डायमंड कट फिनिश दिया है, जिसके वजह से जो लुक है वो कमाल का लगता है। जबकि Infinix Hot 8 में बैक साइड की तरफ सेम पॉलीकार्बोनेट तो दिया है, लेकिन गाइस इसका लुक थोड़ा अलग है, ग्लॉसी लुक वगैरह दिया है, ग्लास जैसा फील देता है। तो डिजाइन के मामले में कहीं ना कहीं आगे जाता है Realme 3i। डिस्प्ले के बारे में बात करा जाए, Infinix Hot 8 में आपको देखने को मिलता है 6.52 इंच का HD प्लस डिस्प्ले, फुल HD प्लस डिस्प्ले नहीं दिया है। ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि 7000 रुपीस में आता है। जबकि Realme 3i में आपको देखने को मिलता है 6.2 इंच का HD प्लस डिस्प्ले। दोस्तों यहाँ पे भी फुल HD प्लस डिस्प्ले नहीं दिया है और ये भी 10,000 रुपीस के अंदर आता है। कर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया है जो कि काफी अच्छी बात है। कैमरास के बारे में बात करा जाए, Infinix Hot 8 में आपको देखने को मिलता है बैक साइड की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप, जो प्राइमरी सेंसर 13 मेगापिक्सल का, जो सेकेंडरी सेंसर 2 मेगापिक्सल का और जो थर्ड सेंसर लो लाइट सेंसर है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी दिया है, जो कि काफी अच्छी बात है। जबकि Realme 3i में आपको देखने को मिलता है बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप, जो प्राइमरी सेंसर 13 मेगापिक्सल का और जो सेकेंडरी सेंसर 2 मेगापिक्सल का डेप्थ एनेबल करने के लिए यूज किया जाएगा। 13 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा भी दिया है। तो कैमरा के मामले में कहीं ना कहीं Infinix बैक साइड की तरफ आगे जाता है, लेकिन सेल्फी में आगे आता है हमारा Realme। बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। Infinix Hot 8 में आपको देखने को मिलता है MediaTek का Helio P22 चिपसेट, जो कि अच्छा खासा चिपसेट है और 7000 रुपीस में अच्छा खासा ही है मैं बोलूंगा। लेकिन गाइस Realme 3i में आपको देखने को मिलता है MediaTek का Helio P60 चिपसेट, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, 12 नैनोमीटर में बेस्ड है। इसका जो जीपीयू है मान लीजिए 72 MP3 जीपीयू। तो गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे बेटर मिलेगा और गेमिंग में बिल्कुल विनर रहता है हमारा Realme 3i, क्योंकि जो प्रोसेसर है वो थोड़ा पावरफुल है। बात करते हैं बैटरीज के बारे में। Realme 3i में आपको देखने को मिलता है 4230 mAh की बैटरी, जबकि Infinix Hot 8 में दिया गया है 5000 mAh की काफी पावरफुल बैटरी दिया है। तो आप यहाँ पे सोच सकते हो बैटरी के मामले में बिल्कुल विनर रहता है हमारा Infinix। और दोनों फोन में टाइप सी नहीं दिया है, फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड नहीं मिलेगा। ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि 10,000 रुपीस के अंदर आता है। दोनों फोन में ही आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा। दोनों फोन में ही आउट ऑफ बॉक्स पाई अपडेट भी देखने को मिलता है। आप बात करते हैं स्टोरेज एंड प्राइस के बारे में। Realme 3i का जो 3GB 32GB 8000 रुपीस में मिलता है, जबकि Infinix Hot 8 7000 रुपीस में मिलता है 4GB 64GB। दोस्तों आप बात करते हैं कौन सा फोन वैल्यू फॉर मनी फोन। ऑब्वियसली दोनों फोन वैल्यू फॉर मनी फोन। अगर आप 7000 रुपीस में एक स्मार्टफोन बाय करना चाहते हो तो Infinix के पास देख सकते हो। अगर आप 8000 रुपीस में एक स्मार्टफोन बाय करना चाहते हो तो मैं आपको बताऊंगा Realme 3i के पास देख सकते हो। ऐसे भी यहाँ पे और एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप गेमिंग के लिए बाय करना चाहते हो, थोड़ा बहुत गेम खेलोगे, तो मैं सजेशन करूंगा Realme 3i के लिए, वरना Infinix Hot 8 के पास देख सकते हो तबाही है। ट्रिपल रियर कैमरा 5000
mAh की बैटरी, काफी बड़ा डिस्प्ले, सब कुछ यहाँ पे भर भर के देखने को मिलता है। ऐसे भी दोस्तों इस दोनों फोन के बारे में आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि आपके कमेंट के लिए मैं जरूर इंतजार करके रहूंगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर भी कर देना आपके दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो हर रोज लाता रहता हूं सबसे पहले आप लोगों के लिए। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक हमारे साथ बोलते रहिए भारत माता की जय।